हाउ मच वॉटेज ऑफ पावर सप्लाई डू यू नीड फॉर योर पीसी? कितना पीसी को वॉटेज चाहिए, ये कैसे आप कैलकुलेट करोगे, इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं बहुत ही इजी तरीके से। लेकिन इसके पहले वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा है, जिसमें मैंने बताया था कि मिनिमम कितना खर्चा करना चाहिए पावर सप्लाई पे आपके बिल्ड के हिसाब से, तो उस वीडियो को जरूर देख लेना। यहाँ पे लिंक आ रहा होगा आई कार्ड में और लिंक डिस्क्रिप्शन में भी होगा। ट्रस्ट मी, 3 वीडियो की सीरीज है पावर सप्लाईज के ऊपर, जिसके बाद आप एकदम एक्सपर्ट बन जाओगे पावर सप्लाई लेने में। ये सेकंड वीडियो है ऑफ दैट सीरीज। अब इससे पहले कि मैं आपको कैलकुलेट करना सिखाऊं, बहुत सारे लोगों का ऐसा डाउट होता है कि भाई अगर मैंने पावर सप्लाई कम वॉटेज का ले लिया और मेरा पीसी उससे ज्यादा वॉटेज मांग रहा है तो क्या होगा? देन योर पीसी विल ऑटोमेटिकली आइदर शट डाउन, अगर आपने अच्छा खासा पावर सप्लाई ले रखा है जिसको ये पता है कि कब शट डाउन होना है। अगर वॉटेज ज्यादा पीसी पुल कर रहा है जितना मैं रेटेड हूं उससे, अगर आपने बेकार पावर सप्लाई ले रखा है तो वो फुट जाएगा। अब दूसरे लोगों का क्वेश्चन होता है कि अगर मेरा पीसी 550 वॉट्स मांग रहा है, अगर मैं 650 वॉट का पावर सप्लाई लगा दूं तो क्या मेरा पीसी फूक जाएगा? ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। जैसे मैंने 650 वॉट का पावर सप्लाई लिया था कॉर्सर का CV650, अब मैंने इसको Ryzen 5 3600 के साथ GT 1030 लगा के यूज किया था एट फर्स्ट, जब मेरे पास ग्राफिक्स कार्ड नहीं था अच्छा वाला। अब Ryzen 5 3600 प्लस GT 1030 450 वॉट्स भी यूज नहीं करते हैं, मैंने 650 वॉट लगा दिया, क्या मेरा पीसी फूटा? नहीं, क्योंकि ये ऐसे बने ही होते हैं कि भाई जितना पावर नीडेड है ना उतना ही पावर देते हैं। ये जो पावर आउटपुट प्रोवाइड करते हैं वो वेरिएबल होता है भाई, जितना आपका पीसी मांग रहा होता है उसके साथ ये रियल टाइम कम्युनिकेट करते हैं कि भाई कितना पावर लोगे इस सेकंड पे। इसलिए आपका पीसी कभी नहीं फूटेगा अगर आपने ज्यादा वॉटेज का पावर सप्लाई भी लगा दिया तो। क्योंकि आप खुद देखो ना भाई, एक 8 पिन का कनेक्टर आता है जो कि सीपीयू को पावर देता है, वो हमेशा 8 पिन का ही होता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। 24 पिन का एक बड़ा सा कनेक्टर होता है, वो सारे मदरबोर्ड के कंपोनेंट्स को पावर देता है, ठीक है। और एक अपना PCI कनेक्टर होता है जो ग्राफिक्स कार्ड में लगता है 8-8 पिन के। अब वो भी वेरिएबल वॉटेज के होते हैं। जैसे एक 8 पिन का जो PCI कनेक्टर है वो मैक्सिमम डिलीवर कर सकता है 150 वॉट्स तक। तो आपने देखा होगा कि ग्राफिक्स कार्ड भी उसी के हिसाब से उतने पिन के पावर कनेक्टर के साथ आते हैं। जैसे अपना RTX 3060 हो गया, वो एक ही सिंगल 8 पिन कनेक्टर के साथ आता है जो कि आपके पावर सप्लाई से लग जाएगा और वो उतना ही पावर खींचेगा जितना GPU रेटेड है। तो दोनों डाउट्स को अपने दिमाग से निकाल देना। पहला, अगर आपका पीसी का वॉटेज ज्यादा आ रहा है, आपने पावर सप्लाई कम वॉटेज का लगा रखा है, तो पावर सप्लाई अगर दिमागदार है कि वो पता लगा ले ये बात, तो अपने आप वो शट डाउन कर देगा पीसी को। नहीं तो अगर आपने सस्ता टीन वाला पावर सप्लाई लगा रखा है जैसा मैंने उस वीडियो में बताया था, तो आपका पीसी फूक सकता है। दूसरा, अगर आपका पीसी वॉटेज कम आ रहा है, आपने ज्यादा वॉटेज की पावर सप्लाई लगा दी है, तो कोई दिक्कत नहीं है, वो उसको हैंडल कर लेगा अपने आप। अब आते हैं पीसी की स्क्रीन पर और आपको बताता हूं कि कैसे कैलकुलेट करते हैं पावर रेटिंग ऑफ योर पीसी। अब टोटल पावर कंजम्पशन कैलकुलेट करने के लिए गूगल पे सिंपली टाइप करना है पावर सप्लाई कैलकुलेटर, बस। अब यहाँ पे कूलर मास्टर का भी आ जाएगा शुरू में, लेकिन इस पे आपको क्लिक नहीं करना है, आपको newegg.com वाले पे क्लिक करना है। ध्यान से, कूलर मास्टर वाला ना थोड़ा गलत बताता है, इसलिए newegg.com पे क्लिक करो। वो जो मैंने 50% इफिशियंसी पे, जो सबसे ज़्यादा इफिशियंसी रहता है 50% लोड पे, वो ये सही बताता है, इसीलिए मैंने इसको चूज़ किया है। अब देखो यहाँ पे आ जाएगा 0 वॉट्स आपका पावर कंजम्पशन है, क्योंकि आपने अभी कुछ सेलेक्ट नहीं किया है। अब यहाँ पे आपको AMD इंटेल सिलेक्ट करना है, AMD सिलेक्ट कर लेता हूँ। CPU जैसे मैं 7600 डाल देता हूँ, Ryzen 5 7600। ऑटोमेटिकली देखो उसका पावर कंजम्पशन यहाँ पे चला गया। अब यहाँ पे कूलर मास्टर वाला क्या गलती करता है पता है? उसका डिफ़ॉल्ट TDP ले लेता है जो कि 65 वॉट्स है, बट भाई उसके साथ और भी कंपोनेंट्स तो लगाओगे, मदरबोर्ड, CPU, कूलर, रैम, वो सब भी तो पावर खाएंगे, तो इसीलिए इसने 215 वॉट्स लिया। अब मदरबोर्ड सिलेक्ट कर लेते हैं ATX वाला, ठीक है। देखो पावर सप्लाई बढ़ते जा रहा है, पावर कंजम्पशन। अब यहाँ पे अपना ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट NVIDIA का सिलेक्ट कर लेते हैं। GPU यहाँ पे हम लोग 4070 ले लेते हैं, 4070 फॉर एग्जाम्पल, ऐसे ही बता रहा हूँ। आप अपने हिसाब से जो आपका बिल्डिंग कन्फिग्रेशन है वो सिलेक्ट कर सकते हो। ये देखो जैसे ही सिलेक्ट किया मैंने, पावर कंजम्पशन बढ़ के 500 से 600 के बीच में चला गया। रैंडम एक्सेस मेमोरी DDR5 लगेगी, 16 GB 2 स्टिक लगा देता हूँ, ठीक है। और सॉलिड स्टेट ड्राइव 1 लगा देता हूँ SSD, और हार्ड ड्राइव 1 लगा देता हूँ, ठीक है। ऑप्टिकल ड्राइव तो है नहीं।
अब जितना यहाँ पे आ रहा है ना, एक लिमिट आ रही है जिसके बीच में डिफरेंस 100 का है, तो आप अपर लिमिट सिलेक्ट करना जो कि है 600 वॉट के आसपास। अब 600 वॉट का कोई पावर सप्लाई नहीं आता है, इसका मतलब आपको 650 वॉट का लेना पड़ेगा। सिंपल इसका यही मीनिंग है, जितना आ रहा है उसका अपर लिमिट ले लो, उतने का पावर सप्लाई नहीं है तो उसका 50 वॉट और ज्यादा ले लो, बस 650 वॉट। टेक्निकली आप इस कॉन्फ़िगरेशन को 550 वॉट पे भी चला सकते हो, लेकिन पावर सप्लाई अगर आपका 50% पे यूज हो रहा है तो उस पे सबसे ज्यादा एफिशिएंट होता है पावर सप्लाई। उसके बारे में मैं अगले वीडियो में बात करने वाला हूँ। इसीलिए आपको 650 वॉट ही लेना चाहिए, क्योंकि भाई आप एक तो जीपीयू सीपीयू चला ही रहे हो और बाकी आपका ये सब आरजीबी लाइट भी तो है, मॉनिटर का पावर भी तो है, इसीलिए आपको 650 वॉट लेना चाहिए 550 वॉट की जगह पे। ऐसे ही आप डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। इंटेल का भी है, ये देखो कोर i9 13400F 12400F भी होगा यहाँ पे, और अपने हिसाब से ग्राफिक्स कार्ड सिलेक्ट करके यहाँ पे ऑटोमेटिक आपका पावर सप्लाई चेंज होते रहेगा। 3090 Ti 3060 सिलेक्ट कर दिया मैंने, 550 वॉट के आसपास आ रहा है। तो इस तरीके से आप आराम से टोटल सिस्टम पावर कंजम्पशन चेक कर सकते हो, कैलकुलेट कर सकते हो पीसी बिल्ड करने से पहले। बाकी मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। जाते जाते इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लेना। कोई भी फ्री गेम्स आते हैं ना स्टीम पे या फिर एपिक गेम्स पे कहीं पे भी, तो मैं उसका डील डालता हूँ ऑन इंस्टाग्राम। बाकी जाते जाते फायर गेमिंग चैनल को जरूर चेकआउट कर लेना। अगर गेमिंग में इंटरेस्ट है तो ट्रस्ट मी, एक वीडियो वहां पे जाके देख लोगे ना, बिना सब्सक्राइब किए रह नहीं पाओगे। अगर आपको गेमिंग पसंद है तो मिलते हैं ऐसे धमाकेदार इंफॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सायोनारा।